नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल सतसाहिब किचन में। अगर आपको ये मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके बाद एक घंटी का बटन आएगा उसे भी क्लिक कर देना ताकि मेरी हर वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिल सके। आज हम बनाने जा रहे हैं इम्यूनिटी बढ़ाने वाला काढ़ा। उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा। सबसे पहले हम ये लेंगे गिलोय, ये हमने 4 टुकड़े लिए हैं। ये है दालचीनी, ये है बड़ी इलायची, ये 5-6 टुकड़े हमने लौंग के लिए हैं। ये है छोटी इलायची, ये है काल मेघ, ये है तुलसी के पत्ते। आइए बनाते हैं हम काढ़ा। उसके लिए हम एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें डालेंगे 6 गिलास पानी। ये देखिए, हम इनको अच्छे से मेजर कर लेंगे। अभी हम इसको अच्छे से ढककर एक उबाल आने देंगे। इसको हम ढक के पकाएंगे। ये तो आप सभी को पता है, अभी आजकल महामारी चल रही है, इससे बचने के लिए हम ये बना रहे हैं। ये बहुत ही फायदेमंद होता है। ये देखिए, हमारे पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे तुलसी के पत्ते, काल मेघ और ये है छोटी इलायची, ये कुछ लौंग, दालचीनी और ये है बड़ी इलायची। ये हमने पीसी हुई काली मिर्च ली है। इसको भी हम अब डाल के ढक के अच्छे से पकाएंगे। ये बहुत ही हेल्थी होता है। इसको आप सुबह शाम दोनों टाइम अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को आप पिला सकते हो। इसके बहुत ही फायदे हैं। सारी जो हम सामान हमने इसमें यूज किया है वो बहुत ही फायदेमंद है। ये देखिए, हमारा काढ़ा कितने अच्छे से पक रहा है। स्मेल बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच हनी ताकि बच्चे भी इसे आसानी से पी लें। ये देखिए, हम इसमें 2 चम्मच हनी डालेंगे। तुलसी के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। ये तो हर एक बीमारी की में काम आती है। अब जो हमने इसमें सामान डाले हैं वो बहुत ही फायदेमंद होते हैं, हर बीमारी में काम आते हैं। ये तो हमें पता ही है, आजकल महामारी चल रही है, उससे बचने के लिए हम ये बना रहे हैं। ये काढ़ा इम्यूनिटी बनाने में बहुत ही सहायक होता है। मैं तो सुबह शाम दोनों टाइम अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को पिलाती हूँ। आप भी बनाइए, आप भी पिलाइए इसको। इसके बहुत ही ज़्यादा फायदे हैं। ये देखिए, हमारा काढ़ा पक के बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको छान लेंगे। इसको हम छान लेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छा काढ़ा बनके तैयार हुआ है। आप इसे खुद भी अपने बच्चों को पिलाइए। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसको आपके फ़ोन में एक घंटे का बटन आएगा तो उसको भी क्लिक कर देना।